नो बफ चैलेंज पार्ट 4। आज देखते हैं किसमें कितनी ज्यादा गैस भरी हुई है। एक भी नहीं, एक भी है तो नॉर्मल। झूठा झूठा कहेगा। नो एक ही हुई है। कितनी मारी? 2, ज्यादा मारी है। सिर्फ 2 ही हुई है। आ गई, देवांती को भी आ गई गाइस। इसकी 2 हो गई ना, है। एक ही हुई है। 2 हुई है। आप कमेंट में बताओ गाइस, ये हर बार चीटिंग करता है। मेरी 2 हुई है, तेरी 2 हुई है। नहीं, मेरी कहाँ से? मेरी अरे एक हम हुई दोनों है। के बीच टाई हुई है। नहीं नहीं, टाई हुई है, टाई। कमेंट करो इसमें टाई ज्यादा। हुई है। आप काउंट करके बताओ। नहीं गाइस, कमेंट करके बताओ कौन ये आप चैलेंज कमेंट जीता करके है। बताओ कि ये चैलेंज कौन जीता है।